मारो आगे की। गांव भाकरी टोल टैक्स रोड। जनता त्रस्त, प्रशासन मस्त। ये नंगला पारी रोड पे देखो कितना पानी भरा रखा है। गाड़ियाँ डूब रही हैं, बंद हो जा रही हैं, और बाइक भी बंद हो रही हैं। यहाँ की कोई सुनवाई नहीं हो रही। यहाँ का कोई जो भी है कोई सुनवाई नहीं करता। यहाँ पे इतना बुरा हाल हो रहे हैं बहुत ज़्यादा, क्योंकि इधर गाड़ियाँ बहुत ज़्यादा बंद हो रही हैं। और देख लो बहुत ज़्यादा पानी हो रखा है। देखो गाड़ी बाइक बहुत ज़्यादा बंद हो रही हैं। और अब बन रही है। देखो ये देखो ये है वार्ड नंबर 9 के हाल। ये पार्षद हैं यहाँ के, जो कि अपने क्षेत्र की प्रगति नहीं चाहते। नदी नाले उसका वीडियो बनाना है। देख रहे हैं तुम्हें भी देख रहे हैं हम। ये तो कम में पानी, उस दिन तो और तगड़ा था पानी। पूरे घर में पानी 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 हो गया है।
ये नाला है और ये रोड, ये बराबर हो रहा है एकदम, रोड और नाला। नाले का सारा पानी निकल के बाहर रोड पे आ रहा है। ये देखो ये सब रोड पे चल रहे हैं। ये नाला और रोड समझ में नहीं आ रहा, रोड कहाँ। अगर ये जाली ना हो तो पता ही ना चले इसका यहाँ पे नाला भी है या रोड है, कुछ समझ में नहीं आ रहा। बताओ क्या करें। ये मौसम क्या, इसमें क्या किसकी गलती है पता नहीं। ये देखो सब परेशान है, मैं भी परेशान हूँ, अपने बाइक लेकर खड़ा हूँ, भेज रहा हूँ, तो क्या करें। पूरे फरीदाबाद में यही हाल है, पूरे फरीदाबाद में क्या कर सकते हैं। ये देखो ये भाई साहब आ रहे हैं डूबते हुए। हाउसिंग बोर्ड सेक्टर 55 पूरा जलमग्न हो गया, पानी हो गया साहब। पूरा स्विमिंग पूल बन गया हाउसिंग बोर्ड। और देखिए लोगों के घरों में भी पानी, हाल कितने बुरे हैं, पानी है। आगे से बनाऊँ कि नीचे बनाता रहे बहुत पानी है बहुत। देखिए स्मार्ट सिटी फरीदाबाद का हाल, जो स्मार्ट सिटी का फरीदाबाद का हाल देखिए। ये यहाँ पर पानी ही पानी, ऐसा पानी आपको गोवा में देखने को नहीं मिलेगा। ये हमारे सेक्टर 9 मंदिर और गुरुद्वारे वाला रोड है, उस रोड की दुर्दशा देखो।